तो मेरा नाम है मनीष और आज हम आपसे बात करेंगे फोर्ड एंडेवर के बारे में। इसमें फ्रेंड्स क्लच की प्रॉब्लम है, तो देखते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है और क्या इसमें क्लच का। आइए मैं आपको चेक कराता हूँ। फ्रेंड्स हमने इसका भी गियर नीचे खोल के रखा हुआ, नीचे डाउन है गियर बॉक्स, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसमें क्लच का प्रॉब्लम था। ये जो इसका क्लच पेडल है, ये हम अगर इसको प्रेस कर देते थे और गियर डाल दिया, फिर भी गाड़ी जो है आगे नहीं भाग रही थी, मतलब क्लच स्लिप हो रहा था। तो फ्रेंड्स अभी हमने इसका गियर बॉक्स खोल रखा है, तो नीचे जा करके मैं आपको दिखाता हूँ इसमें किस तरीके का गियर बॉक्स होता है, क्या इसमें क्लच होता है। ये फ्रेंड्स इसका गियर बॉक्स होता है, ये मैंने ऑलरेडी पहले से ही खोल रखा है। ये इसमें क्लच फोक, ये गियर बॉक्स, ये मैनुअल ट्रांसमिशन है, मैनुअल गियर बॉक्स है। और ये फ्रेंड्स इसका प्रेशर प्लेट है। ये ऑलरेडी मैंने कुछ इसके बोल्ट खोले हुए हैं, अभी 2 बोल्ट लगे हुए हैं इसमें, बाकी के मैं अभी खोल करके आपको दिखाता हूँ उसमें क्या क्या प्रॉब्लम होती है। ये फ्रेंड्स इसमें ये इसका क्लच प्लेट होता है, क्लच प्लेट होता है इसका। ये आप देख रहे हैं, इस पर लेदर नहीं है, ये बिल्कुल बेकार हो चुका है। ये लोहा लोहा, ये इस टाइप का इसका 2 लेदर होते हैं, एक पार्ट इधर होता है और दूसरा पार्ट इधर होता है। तो जो कि पहला पार्ट है वो बिल्कुल, तो फ्रेंड्स ये इसकी क्लच प्लेट होती है। ये आप देख रहे हैं, ये काफ़ी बर्न हो चुकी है, जल चुकी है, बिल्कुल बेकार हो गई है। तो ये इसे हमें चेंज करना होगा, तभी इसकी गाड़ी की प्रॉब्लम दूर होगी। और ये फ्रेंड्स इसका बेयरिंग होता है, ये बेयरिंग भी ख़राब हो चुका है, तो इसे भी हमें चेंज ही करना होगा। ये चेंज करेंगे तभी इसका ये साउंड बंद होगा। ये काफ़ी आवाज़ कर रहा है, काफ़ी आवाज़ है। तो फ्रेंड्स ये भी हमें चेंज करना होगा। इसमें प्ले भी आ गया है, वो काफ़ी प्ले है। तो अभी मैं आपको अभी नया वीडियो में दिखाता हूँ। फ्रेंड्स ये इसका नया क्लच प्लेट आया है, ये मैं आपको उसमें डिफरेंस दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये नया है, ये इसमें इस तरीके से लेदर होता है, ये अलग नहीं होता। ये देखिए, ये बिल्कुल बेकार, कितना पतला हो गया। ये इसके लेदर ही बिल्कुल अलग अलग जल चुका है, ये एकदम एक है। तो फ्रेंड्स अब हम इसको फिट करते हैं। ये यहाँ पर फिट होता है, इसमें डुअल मास फ्राइवल में, तो फिटिंग करते हैं। फ्रेंड्स इस तरीके से लगता है। ओके फ्रेंड्स, ये है फोर्ड एंडेवर इस गाड़ी की पुरानी क्लच प्लेट, जो कि मैंने आपको दिखाई थी, काफ़ी जल चुकी है, बेकार हो गई है। तो ये इसकी पुरानी सामने आया था। फ्रेंड्स ये इसकी नई क्लच प्लेट है, जो कि नई आई। और फ्रेंड्स ये है इसकी पुरानी क्लच प्लेट, जो कि ये यहाँ से खराब हो चुकी है, जल चुकी है। नई क्लच प्लेट फ्रेंड्स ये है। तो फ्रेंड्स हम इसे फिट करते हैं। ये फ्रेंड्स हमें जो है इसमें ये जो एरिया होता है, ये हमें ट्रांसमिशन की साइड में रखना होता है, इस तरीके से, क्योंकि ये हम इसको ऐसे ही लगाएंगे तो ये फ्रेंड्स उल्टा होगा, हमें इस तरीके से लगाना होता है। तो फ्रेंड्स इसे फिट करके देखते हैं। इसको फिट करते हैं। ये यहाँ पर बोर्ड लगाया हुआ है इस तरीके से।
इसमें 6 बोल्ट लगा दिए, 1 2 3 4 5 6। और फ्रेंड्स इसका सेंटर देखना होता है, ऊपर नीचे राइट लेफ्ट, तो ये फिक्स हमें बीच में रखना होता है। ये फ्रेंड्स हम इसको फिक्स बीच में लेकर के हम ये सारे बोल्ट इसके टाइट करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो टाइट करना फ्रेंड्स। ये इसका क्लच बेयरिंग ये इसमें फंसा चुके हैं, ठीक है, ये इसमें फिट हो गया। अब हम यहाँ से इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर क्लच सिलेंडर लगता है, तो वो इसको इस तरीके से दबाता है। जब हम वहाँ से पैडल को पुश करते हैं तो पुश करने में तो ये इस तरीके से होता है। जब ये यहाँ पर इस तरीके से होगा तो फ्रेंड्स ये अभी हमने इसका गियर बॉक्स इसमें फंसा चुके हैं। ये इसमें इस तरीके से बोल्ट होते हैं, ये हमें कसने होते। ये एक बोल्ट ये लगाना, ये इस तरीके से बोल्ट लगे। अब ये फ्रेंड्स हमको पूरा कंप्लीट करने के बाद में एक बार इसका क्लच पेडल चेक करना होगा। ये फ्रेंड्स इसका क्लच सिलेंडर होता है जिससे क्लच प्रेस होता है, यहाँ पर लगेगा। ये इस तरीके से अंदर दबेगा, तब वो अंदर से बेयरिंग प्रेशर प्लेट को और क्लच प्लेट को दबाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अभी इसकी हम फिटिंग करते हैं। फ्रेंड्स हमने अभी आगे के सारे बोल्ट कस चुके हैं और बाकी के हो रहे हैं टाइट। देखिए फ्रेंड्स सारे ऊपर से लेके नीचे तक सभी बोल्ट लग चुके हैं। तो फ्रेंड्स अब हम सबसे पहले इसकी ड्राइव शाफ्ट लगाते हैं, जो कि ये है। ये फ्रेंड्स इसकी ड्राइव शाफ्ट है जिससे गाड़ी ड्राइव होती है। इसी से पीछे के रियर व्हील ड्राइव होती है। ये हम इसको यहाँ पर इस जगह पर इसमें फिक्स करते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, करते हैं इसको फिट। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से साफ इसमें फंसाई जाती है। ये बैठ गया साफ। तो फ्रेंड्स ये हमने यहाँ पर इसकी पॉपुलर साफ ड्राइव इसकी साफ है, तो हमने इसमें यहाँ पर फिक्स कर दिए। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पर इस तरीके से इसमें 2 बोल्ट होते हैं, एक ये रहा, एक ये है बोल्ट। हमें दोनों बोल्ट टाइट करने होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये वहाँ तो हम खोलते ही नहीं है इसको, पीछे से आपको यहीं से इसको खोलना पड़ता है। यहाँ से खोल करके इसमें ये एडजस्ट होता है, कट है। ये हम इसको बोल्ट को लूज करके या बोल्ट वाला खोल के पीछे साफ को करके और हम इसको खोल सकते हैं। तो हम इसको फिट करते हैं। फ्रेंड्स ये है इसका क्रॉस मेंबर, जो कि पूरे गियर को इससे ही इसके ऊपर सारा वजन रहता है गियर बॉक्स का। तो फ्रेंड्स ये हमें यहाँ कट पर लगाना होता है इस तरीके से, और हम इसको यहाँ पर ये 2 बोल्ट लगाते हैं और यहाँ से हमें बाकी के बोल्ट लगाते हैं। अभी हमने इसको पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। अब कंप्लीट करने के बाद में अब हम इसका टेस्ट ड्राइव देते हैं, क्लच चेक करते हैं उसमें क्या कंडीशन है, क्योंकि तो पहले का क्लच इसका बिल्कुल बंद हो चुका था, बेकार हो चुका था। तो फ्रेंड्स इसको चेक कर दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, ये फोर्ड एंडेवर ये मॉडल है। तो फ्रेंड्स देखते हैं, ये इसका क्लच पैड है। देखिए फ्रेंड्स परफेक्ट ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये फ्रेंड्स इसका गियर लीवर। ठीक है फ्रेंड्स, इसको स्टार्ट करके देखते हैं। तो इसको स्टार्ट करके चेक करते हैं। ये मैंने इग्निशन ऑन किया, स्विच मैंने ऑन कर दिया है। अब मैं इसको स्टार्ट करके चेक करता हूँ। कार स्टार्ट हो चुकी है। अब मैं इसमें गियर चेक करता हूँ। ये इसको ये एक्सीलेटर, ये ब्रेक और ये मैंने क्लच प्रेस करके यहाँ पर मैं गियर डालता हूँ। 50 स्पीड गियर है, एक पीछे रिवर्स, ये फ्रंट। ये मैंने फर्स्ट गियर डाल दिया। फ्रेंड्स मैं अब इसको ट्राई करके देखता हूँ। बिल्कुल ठीक है।
कार में मैंने अभी गियर डाल करके पूरा कम्प्लीटली चेक कर चुका हूँ। कार में क्लच का काम बिल्कुल एकदम परफेक्ट कर रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्लच की। ये मैंने फ्रेंड्स फर्स्ट गियर डाल दिया, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ और ये बैक। तो फ्रेंड्स कार सही मूवमेंट कर रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स इसको अब मैं टेस्ट देता हूँ। बाकी का फ्रेंड्स क्लच की प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो चुकी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब।